ये ब्रांड न्यू चमचमाता हुआ बोनट इस खजियाली गाड़ी का। ये उसकी लाइटें दोनों ब्रांड न्यू होंडा, ये भी होंडा जेनवन, ये भी होंडा जेनवन। ये उसके कुछ और पुर्जे रखे हुए हैं जैसे रेडिएटर कंडेंसर, ये टाइम एमर लगता हुआ। फिलहाल में तो उसके नट नहीं मिल रहे हैं, नट ढूंढो कोई ना कोई। तो स्टार्ट हो गई है लेकिन रेस नहीं ले रही है इस थ्रोटल बॉडी की वजह से।